8 नंबर का स्पैनर से ये खुल जाएगा। उसके बाद इजीली जिस तरह से हमने फिटिंग की है, लीवर आप देखिए इस टाइप का हो जाएगा। ये एक बार में नहीं पकड़ेगा इनको। देखिए ये बिल्कुल बहुत फ्री है, ये देखिए। हेलो एवरीवन, दिस इज सोनू गौस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आज का इस वीडियो में अपने पास बाइक है होंडा यूनिकॉर्न 160 BS6। ये देख पा रहे हैं यहाँ पे BS6 है ये। और इसमें चेंज करेंगे डिस्प्ले शू। ये इसमें कुछ प्रॉब्लम आ गया, ये डिस्प्ले शू ख़राब हो गया। ख़राब होने के चक्कर में इसमें साउंड आता है, घिस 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 टाइप का साउंड आता है ये। और प्लेट भी हल्का घिस चुका है इस साइड से। और ये पेड है यहाँ से, इसको निकालेंगे डिस्प्ले को, फिर दिखाएंगे ये ख़राब हो गया है। तो अभी हम ये जो बताने जा रहे हैं आप लोग को, तो ये हाउ टू चेंज एट होम डिस्प्ले। अपने घर बैठे कैसे आप अपने बाइक का डिस्प्ले चेंज कर सकते हैं, तो इस वीडियो के द्वारा आप सब कुछ समझ सकते हैं। इसमें 2 वोल्ट है, 12 नंबर का ये खुलेगा। ज़्यादा कुछ तामझाम है नहीं, 10 मिनट में आपका काम तमाम हो जाएगा। तो फिलहाल हम अभी खोलते हैं और दिखाते हैं आप लोग को, बारीक चीज़ दिखाते हैं कौन सा चीज़ लगता है। और अपने पास अभी डिस्प्ले शू है, शोरूम बंद है, लॉकडाउन चल रहा है, शोरूम बंद है। तो अभी ये डिस्प्ले है हम लोग के पास, इसको इंस्टॉल करने वाले हैं इसमें। ये है डिस्प्ले, हमने बाहर से मंगवाया है। शोरूम बंद होने के कारण हमको कहीं से अरेंज करना पड़ा, तो इसमें इंस्टॉल करेंगे और प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। गैस ये 2 नट है 12 नंबर बोल्ट। इसको खोलने के बाद ये ऑटोमेटिक बाहर आ गया। अब हम लोग दिखाना चाहेंगे, यहाँ पे आपको 12 नंबर रिंग चाहिए या फिर टी कुछ भी हो जाएगा, और एक 8 नंबर रिंग या टी कुछ भी हो जाने से हो जाएगा। तो इसको यहाँ से निकालते हैं। तो गाइस देखिए ये इजीली बाहर निकल आया और इसका डिस्प्ले पूरा ख़राब हो चुका है। देखिए तो देख सकते हैं पूरा डिस्प्ले ख़राब हो चुका है ये। तो इसको चेंज करेंगे, ये घिस घिस के पूरा जो लोहा टाइप में आ गया है। अब इसको चेंज करते हैं फटाफट। और ये रहा अपने पास का जो ब्रेक शू डिस्प्ले जो नया है अभी, तो इसको फटाफट से इंस्टॉल करते हैं। तो पहले ये वाला इंस्टॉल होगा, छोटा वाला। उसके बाद बड़ा वाला। फिर 3 घुसाने वाले हैं। तो एक हाथ से ऐसे पकड़ के आपको चापना पड़ेगा, ये देखिए, ताकि सेंटर मिलने में कोई दिक्कत ना आए। ये इजीली लग जाएगा। अब इधर छोड़ दें, आपको दिक्कत नहीं है। फिर 8 नंबर का जो रिंग या डाल कुछ भी, किसी की रिंच का मदद 8 नंबर से आप ऐड कर सकते हैं। तो गाइस देखिए ये टाइट हो गया। अब यहाँ से साइड कर देते हैं हल्का हल्का। अब इसमें लगाने वाले हैं, फिट करते हैं। ये देख सकते हैं आप, ब्रेक शू फिट हो चुका है। अब प्लेट में फिट करेंगे इसको, पूरा क्लीपर को। ये देखिए दोस्तों, इजीली फिट हो गया ये। अब हमें जो है 12 नंबर नट जो सबसे पहले हम लोग निकाले थे, खोले थे, इसको लगाना पड़ेगा। ये बोल्ट को दोस्तों थोड़ा सा ध्यान से लगाएं, सेंटर मिलना चाहिए, तभी ये टाइट होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो गैस हल्का हल्का दोनों नट लग गया। आप फिर से इसको रिंच के माध्यम से टाइट करेंगे। अच्छा, तो गैस ये दोनों नट अभी फाइनली टाइट हो चुका। तो अब हम लोग लीवर में जाएंगे।
खराब लीवर आप देखिए इस टाइप का हो जाएगा। ये एक बार में नहीं पकड़ेगा, 3-4 बार ऐसे दबाने से। ये देखिए अब आ गया ये अपने लाइन में। तो अब हम लोग यहाँ से चेक करेंगे कि सामने का व्हील फ्री है कि नहीं। तो आप लोगों को दिखाते हैं इसको घुमा के, इसका फ्रंट का व्हील को। देखिए ये बिल्कुल बहुत फ्री है। ये देखिए थोड़ा सा लग रहा है ये, बाकी चलते चलते वो फ्री हो जाएगा। तो दोस्तों ये हो गया पूरा कंप्लीट डिस्प्ले चेंज हो चुका। आप खुद से भी चेंज कर सकते हैं अपने घर बैठे। बस 2 रिंच के माध्यम से आप यहाँ का 12 नंबर स्पैनर, रिंग स्पैनर होना चाहिए इसे खोलने का। और बाकी यहाँ पे 8 नंबर का है। देखिए आप लोग 8 नंबर का स्पैनर से ये खुल जाएगा। उसके बाद इजीली जिस तरह से हमने फिटिंग की है इस टाइप से आप भी खुद घर बैठे फिटिंग करवा सकते हैं। तो गाइस ये वीडियो यहीं तक एंड करते हैं। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, सोनू गौस। ठीक है, अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों। तब तक के लिए सी यू, टेक यू, खुदा हाफिज़, बाय बाय।